अभी भी गाड़ी का डोर पटक के बंद करते हो। जोर से कार का डोर बंद करने से डैमेज तुरंत नहीं दिखता, बट इसके 3 बड़े नुकसान हैं। पहला, इसका हिंज धीरे धीरे लूज होने लग जाता है। दूसरा, इसकी रबड़ बीडिंग या तो मिसअलाइंड हो जाती है या लूज होने लग जाती है। और तीसरा, कुछ टाइम बाद डोर से ऐसे आवाज आने लग जाती है। सॉल्यूशन बहुत सिंपल है, इसको पटको मत, बस प्यार से पुश करो। अभी उस दोस्त के साथ शेयर करो जो गाड़ी को पटक के बंद करता है। और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए हनी 101 को फॉलो कर लो, लाइफ आसान हो जाएगी।